بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر اسٹوڈینٹس السلام علیکم. اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے پیارے تمام اسٹوڈینٹس خیریت سے ہوں. نائنتھ کلاس ایکسرسائز 5.1 کا آج ہم انشاءاللہ کوشچن نمبر 3 کریں گے ود ٹائپ 3. ٹائپ 3 کے ساتھ ہم اس کو کریں گے. ٹھیک ہے جی, پہلے ہم ٹائپ 3 دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں جی, ٹائپ 3 آپ کے سامنے ہے. ٹائپ 3 میں آپ کے پاس اے اسکیئر پلس 2AB پلس بی اسکیئر یا اے اسکیئر مائنس 2AB پلس بی اسکیئر والا فارمولا کی فارم ہوگی. آپ نے اسے کلوز کرنا ہوگا اے پلس بی ہول کی اسکیئر فارم میں یا اے مائنس بی ہول کی اسکیئر فارم میں. اس کے بعد آپ نے اس کو 2 ٹائم لکھنا ہے. کیسے لکھیں گے؟ اس رول کے مطابق. آپ جانتے ہیں جب ایکس کا اسکیئر ہو تو اسے آپ ایکس کو 2 ٹائم لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, پاور جو ہے یہ آپ کو بتاتی ہے کہ یہ نمبر اتنا ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے. اگر یہاں پر ایکس کی پاور 2 ہے تو اٹ مین یہ نمبر 2 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے. اگر ایکس کی پاور 3 ہے تو اٹ مین یہ نمبر 3 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے. جیسے ایکس کی پاور 3 ہو تو آپ ایکس ملٹیپلائی ایکس ملٹیپلائی ایکس لکھ سکتے ہیں. اس رول کے تحت آپ اس کو 2 ٹائم لکھیں گے. کوشچن اس ٹائپ کا ہوگا کہ دیکھیں اس میں ٹرمز 3 ہیں, 1 2 3. 3 ٹرم میں سے 2 ٹرمز جو ہے نا یہ پرفیکٹ اسکیئر ہوں گی, اے اسکیئر اور بی اسکیئر. اور تھرڈ ٹرم یا تو بنے گا پلس 2AB یا مائنس 2AB. اب اس ٹائپ کا کوشچن یہ میں نے آپ کو کروایا ہے. ٹھیک ہے جی, ہم کوشچن کرتے ہیں مزید. یہ ایگزامپل ہے تو مزید آپ کو کوشچن میں سمجھ آ جائے گی. یہ جی کوشچن نمبر 3 کا پارٹ 1, 2 اینڈ 4 یہ امپورٹنٹ ہیں. ٹھیک ہے جی, ہم کرتے ہیں کوشچن 3 کے تمام پارٹس. دیکھیں جی, کوشچن نمبر 3 کا پارٹ 1 ٹائپ ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ اس ٹائپ کے آپ کے پاس کوشچن ہوں گے. دیکھیں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ 3 ٹرمز ہیں, یہاں بھی آپ کے سامنے 3 ٹرمز ہیں. آپ 2 ٹرمز پرفیکٹ اسکیئر ہوں گے. دیکھیں فرسٹ ٹرم کو آپ پرفیکٹ اسکیئر بنا سکتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس 144 یہ 12 کا اسکیئر ہے اور 1 کا اسکیئر آلریڈی موجود ہے. تو آپ اسے لکھیں 12A ہول کا اسکیئر. اسے آپ اوپن کریں گے تو آپ کے پاس یہی ٹرم بنے گی, اے اسکیئر آپ کے پاس آ گیا. اب دیکھیں سیکنڈ ٹرم, سیکنڈ ٹرم کو آپ پرفیکٹ اسکیئر نہیں بنا سکتے. تھرڈ ٹرم دیکھیں جی, تھرڈ ٹرم کو آپ پرفیکٹ اسکیئر بنا سکتے ہیں. کیسے؟ 1 کا ہول کا اسکیئر. ٹھیک ہے جی, آپ دیکھیں اے کا اسکیئر آپ کے پاس یہ ہے, بی کا اسکیئر آپ کے پاس یہ ہے, اب باقی آپ کے پاس پلس 2AB یا مائنس 2AB بنے گا. آپ یہاں پر پلس ہیں تو پلس 2AB بنے گا, پلس 2A آپ کے پاس کیا ہے جی, 12A, اور بی آپ کے پاس کیا ہے جی, 1. ٹھیک ہے جی, آپ نے اسے نہیں دیکھنا. اب یہاں پر 2 فارمولے کا آ گیا, اس کے بعد اے آپ کے پاس 12A ہے اور بی آپ کے پاس 1 ہے. اسے آپ ملٹیپلائی کریں تو ایٹومیٹک آپ کے پاس یہی بنے گا, 2 12 24 A آ جائے گا. 1 کو ملٹیپلائی کریں تو آپ کے پاس یہی نمبر آئے گا. دیکھیں اس کی ہم نے فارمولے کی فارم بنا دی ہے. جب فارمولے کی فارم بن جائے گی, اب جیسے کہ یہ اے اسکیئر پلس 2AB پلس بی اسکیئر, ٹھیک ہے جی, بن جائے گی. اس کے بعد آپ نے اس کو اس فارمولے کے تحت کلوز کرنا ہے. اب اسے کلوز کریں. کلوز کیسے کرتے ہیں کہ اے آپ کے پاس یہ ہے, بی آپ کے پاس یہ ہے. اب اسکیئر والے ویلیو فرسٹ یہ آپ کے پاس اے ہے یعنی کہ 12A. اب 2 کے ساتھ اگر پلس ہے تو یہاں پر پلس آئے گا, اگر 2 کے ساتھ مائنس ہے تو یہاں پر مائنس آئے گا. اب 2 کے ساتھ پلس ہے تو یہاں پلس آئے گا, اور بی آپ کے پاس 1 ہے, اس کا ہول کا اسکیئر. اب اس کے بعد آپ نے اس کو 2 ٹائم لکھنا ہے, 12A پلس 1. ٹھیک ہے جی, 12A پلس 1. ٹھیک ہے جی, اس ایکسپریشن کے یہ فیکٹر بنے ہیں, یہ اس کا آنسر ہے. اب پارٹ 2 دیکھیں جی. پارٹ 2 میں دیکھیں جی,
इसको आपने अच्छी तरीके से समझना है। अब थ्री टर्म्स है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। इन थ्री टर्म्स में टू टर्म जो है वो परफेक्ट स्केयर है। फर्स्ट टर्म परफेक्ट स्केयर है, सेकंड टर्म परफेक्ट स्केयर है। तो आप इसे पहले स्केयर के फॉर्म में लिख लें, यानी कि होल के फॉर्म में, ए ओवर बी, इसे आप लिख सकते हैं होल का स्केयर। इस माइनस टू को आप छोड़ते फिलहाल, इसे आप लिखें बी ओवर ए होल का स्केयर। अब देखिए जी, ए स्केयर आपके पास मौजूद है, बी स्केयर आपके पास मौजूद है। अब मिडल टर्म देखें, ये माइनस में है, तो यहाँ पर माइनस टू। अब ए बी की यहाँ पर कमी है, आप यहाँ पर ए बी लिखें, ए आपके पास ये है ए ओवर बी, और बी आपके पास बी ओवर ए है। अब ये हमने अपनी तरफ से कैसे लिखा, ये हम अपनी तरफ से लिख सकते हैं, क्योंकि देखें ए ओवर बी, ठीक है जी, मल्टीप्लाई बी ओवर ए। इसकी आप अगर कटिंग करें, ए से ए कैंसिल, बी से बी कैंसिल, तो आपके पास आंसर आएगा वन। ठीक है, तो ये यहाँ पर वन मौजूद है, आपको नज़र नहीं आ रहा, या क्योंकि हम यहाँ पर वन लिख भी सकते हैं, ना लिखें तो उससे भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो देखें, ए से ए कैंसिल, बी से बी कैंसिल, तो आपके पास वही टू बचेगा। ठीक है जी, तो ये हमने लिखा क्यों है, फार्मूला कंप्लीट करने के लिए। अब देखें, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी, ए हमारे पास ये है, बी हमारे पास ये है। ठीक है जी, अब इसे जो है ना, इस फार्मूले के तहत क्लोज करें। ए आपके पास क्या है जी, ए ओवर बी, ए ओवर बी आपके पास क्या है जी, ए है। अब टू के साथ माइनस हो तो यहाँ माइनस आएगा, और बी आपके पास बी ओवर ए है, बी ओवर ए है होल का स्क्वायर। अब इसे आप टू टाइम लिखेंगे तो ए ओवर बी माइनस बी ओवर ए इंटू ए ओवर बी माइनस बी ओवर ए, तो ये आपका आंसर है। इसे आपने इस फैक्टर के फॉर्म में लिख दिया हुआ है। नेक्स्ट पार्ट देखें जी, देखें जी, पार्ट नंबर जो थ्री है, ये जो है, ये फॉर्म बनेगी ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर। अब देखें, ए स्क्वायर ए प्लस एक्स प्लस वाई होल का स्क्वायर, ये हमारे पास ए के स्क्वायर के फॉर्म में कम परफेक्ट स्क्वायर मौजूद है। इसे हम परफेक्ट स्क्वायर नहीं बना सकते, लेकिन इसे हम परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं, क्योंकि 49 7 का स्क्वायर है और जी स्क्वायर ऑलरेडी मौजूद है, 7 जी होल का स्क्वायर बनेगा। तो पहले हम इसे जो है परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं, एक्स प्लस वाई होल का स्क्वायर और 7 जी होल का स्क्वायर। अब देखें जी, ये माइनस है तो यहाँ पर माइनस आएगा, टू इंटू ए आपके पास क्या है, ये लिखें एक्स प्लस वाई, और बी आपके पास 7 जी है, ये लिखें। ठीक है जी, ये प्लस है, यहाँ प्लस आ जाएगा। इससे आप मल्टीप्लाई करें, 2 7 14 जी एक्स प्लस वाई, ये वैल्यू बनेगी। इसे आप ओपन करें तो आपके पास 49 जी स्क्वायर आएगा। देखें जी, हमारे पास अब ये इस फॉर्म में आ चुका है, ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर हो गया, प्लस बी स्क्वायर, ये बी स्क्वायर हो गया, माइनस टू ए बी, माइनस टू ये ए हो गया और ये बी हो गया। अब आप इस फार्मूले के तहत से क्लोज कर दें कि ए माइनस बी होल का स्क्वायर, ए माइनस बी होल का स्क्वायर, क्योंकि टू के साथ माइनस है इसलिए दरमियान में माइनस आएगा। अब यहाँ पर ए हमारे पास एक्स प्लस वाई है, माइनस क्योंकि टू के साथ माइनस है तो इसलिए दरमियान में माइनस आएगा, और वाई आपके पास 7 जी है होल का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है जी, अब इसे आप टू टाइम लिखेंगे, एक्स प्लस वाई माइनस 7 जी इंटू
एक्स प्लस वाई माइनस सेवन जी। बुक में होल का स्केयर लिखा हुआ है तो आप इसे ऐसे ओपन भी करेंगे, ठीक है जी। तो ये इसका आंसर है। पार्ट नंबर फोर देखें जी, आपने सबसे पहले देखना होता है कि इन तमाम में कामन क्या है। अब इन तमाम में थ्री कामन है, ठीक है जी। थ्री कामन ले लें, अब कैसे 12 के फैक्टर बनाएं जी, थ्री एंड फोर, और 36 के फैक्टर बनाएं जी, थ्री एंड 12, 27 के फैक्टर बनाएं जी, थ्री एंड 9, ठीक है जी। अब देखें इन तीनों में जो है ना थ्री कामन है, तो थ्री आप कामन ले लें। थ्री जब आप कामन लेंगे और कोई नंबर कामन नहीं है, तो 12 का 4 बचेगा, 4x2, 36 का 12 बचेगा माइनस 12x, और 27 का 9 बचेगा प्लस 9, ठीक है जी। इसके बाद देखें जी, थ्री आप एज इट इज़ ऐसे लिखेंगे। आप इसमें गौर करें जी, फर्स्ट सेकंड थर्ड इन तीनों टर्म में से टू नंबर जो है ना, टू टर्म्स परफेक्ट स्केयर हैं। एक तो ये हो गई है, तो इसे आप लिखें 2x होल का स्केयर। ये परफेक्ट स्केयर नहीं है, ये परफेक्ट स्केयर है, तो इसे आप लिखेंगे 3 का स्केयर, ठीक है जी। अब देखें जी ये प्लस क्या है। अब इसके बाद ये माइनस है दरमियान में, तो माइनस 2 ए आपके पास 2x है और बी आपके पास 3 है, ठीक है जी। तो इसे आप जो है ना स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करें, क्योंकि छोटी ब्रैकेट अंदर हम यूज़ कर चुके हैं। अब इसके बाद देखें जी, ये 3 आ गया। अब ये जो है ये फॉर्म बन गई है, ए स्क्वायर माइनस 2 ए बी प्लस बी स्क्वायर। इसे आप इस फार्मूले के तहत क्लोज करेंगे, ए माइनस बी होल का स्क्वायर। अब ए आपके पास क्या है जी, ए आपके पास 2x है माइनस बी आपके पास 3 है होल का स्क्वायर, ठीक है जी। इसे आप 2 टाइम लिखेंगे, 3 इंटू 2x माइनस 3 एंड 2x माइनस 3। बुक में यहाँ तक आंसर है, तो आप इसे अगर ऐसे ओपन कर दें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है जी। ये इसका आंसर है, आप यहाँ तक भी लिख सकते हैं अगर बुक में दिया गया हुआ, ठीक है। उम्मीद है आपको क्वेश्चन नंबर 3 एक्सरसाइज 5.1 का समझ आ गया होगा। अगर समझ आया तो इसे लाइक और शेयर करें। अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर लेक्चर का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँचे। आप मेहनत करें, अल्लाह पाक आपको दुनिया आखिरत में कामयाब करे। अस्सलामु अलैकुम।